ये देखो गाइस, अभी यहाँ पे ट्रैक्टर हुआ है और नीचे चंपा, और यहाँ पे पोस्ट है, मतलब गाय का गोबर है। ये देखो ट्रैक्टर, यहाँ इस पे टाइम लगता है। ये छोटे छोटे घर है ना, छोटे छोटे खेत हैं, इसीलिए यहाँ पे टाइम लगता है। यहाँ पे घुमाना पड़ता है, वो करना पड़ता है। ये देखो पीछे आता है ऐसे। भाई लोग, आप लोगों ने कमेंट वीडियो नहीं देखा, देख लेना। आप लोग ने शॉर्ट वीडियो आया है, आपने भाई लोग है सब्र करना। ये देखो भाई कैसा हो रहा है, सभी अपना अपना काम कर रहे हैं ना यहाँ पे। वो देखो पंच लोग भी अपना ही मस्ती में है, अभी जा रहे हैं। ये देखो यहाँ पे खेत पूरा जोतने होगा, यहाँ पे चंपा हो रहा है और यहाँ पे सारे खेत जोत गए। देखो कुछ दिन पहले ऐसा था, अभी ऐसा होगा। देखो देखते अभी क्रिकेट खेलने जाएंगे हम।